Hello friends, welcome to my channel. Today my topic is sound of double E. जब हम साउंड ऑफ डबल ई लेते हैं तो ई की साउंड आती है, ई यानी कि बड़ी ई की आवाज़। जैसे बी से साउंड आई ब की, ब डबल ई क्या बन गया बी। एस, एस से साउंड आई स की, एस डबल ई सी। एफ, एफ से साउंड आई फ की, एफ डबल ई क्या बना फी ट, फीट। जब हम एक पैर की बात करते हैं तो वो होता है फुट। अगर हम दो पैरों की बात करें, दो पैर शो करते हैं तो उसे बोलते हैं फीट। जे से साउंड आई ज की, जे डबल ई क्या बन गया जी। पी से क्या बना प, जीप। एफ डबल ई क्या बना फी ल, फील। के डबल ई की प, कीप। एस डबल ई सी, डी से ड, सीड। एच डबल ई ही, एल से ल, हील। डब्ल्यू डबल ई वी क, वीक। आप प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। एम से साउंड आई म की, एम डबल ई मी ट, मीट। एस डबल ई क्या बना सी, एन से न, सीन। टी से ट, ट आर डबल ई री, ट्री। एफ से फ, आर डबल ई री, फ्री। सी एच से साउंड आती है च की, सी एच डबल ई ची प, चीप। एस से साउंड आई स की, एल डबल ई ली प, स्लीप। जी से साउंड आती है ग की, आर डबल ई री न, ग्रीन। एस एच से साउंड आती है श की, एस एच श डबल ई शी प, शीप। डी डबल ई आर डियर, डी ई ए आर डियर। ये होता है हिरन। और ये डियर जब हम किसी से बात करते हैं बोलते हैं डियर फ्रेंड्स। सी एच से साउंड आती है च की, चीज़। एस सी आर डबल ई एन, स्क्रीन। बिटवीन, जब यहाँ पर एक ई है तो साउंड फटाफट आती है, बिटवीन। सी एच डबल ई के, चिक। जहाँ पर भी आपको डबल ई की साउंड आए वहाँ पर लंबी साउंड आएगी, और जहाँ पर एक ई की आवाज़ आए वहाँ आवाज़ फटाफट झटके से निकलेगी। पील, एस से साउंड आई स की, पी डबल ई पी च। सी एच से क्या बना च, स्पीच। एन से न की, एन डबल ई नी ड, नीड। एस से स की, एल डबल ई ली प, स्लीप। टी डबल ई टी, टी एच थ। टी एच से दो साउंड्स आती हैं, एक आती है थ की और एक आती है द की। द की साउंड्स टी एच से वहाँ पर आती हैं जहाँ पर हमारे पास सारे प्रनाउंस हैं, और थ की बाकी सभी वर्ड्स में। व्हील, डब्ल्यू से व, एच डबल ई ही ल, व्हील। स्वीट, क्वीन। क्याऊ का जो बेस्ट फ्रेंड होता है वो होता है यू। जहाँ पर भी कहीं भी वर्ड्स में क्याऊ आ जाए उसके साथ हमेशा यू आता है। टी एच थ, आर डबल ई री, थ्री। तो ये थी हमारी साउंड ऑफ डबल ई। आई होप आप सभी को ये साउंड्स क्लियर होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।